भाइयों जैसा कि हमने आपसे पिछली वीडियो में पूछा था कि दोबारा से होना चाहिए किंग सुल्तान और बहादुर घोड़े का टोचन, तो आप सभी लोगों ने इतना कमेंट किया कि गुरुवीर करा रहा है दोनों ट्रैक्टर का फिर से टोचन। इसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। भाई लोगों ये रहा दोनों ट्रैक्टरों का टोचन, लेकिन भाई लोगों इसमें भी गुरुवीर ने चीटिंग की है। भाई लोगों जब भी किंग सुल्तान खींचने की कोशिश करता है बहादुर घोड़े को तभी वीडियो में कट लग जाता है। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखो, आप सभी लोग को समझ में आ जाएगा क्या चीटिंग हुई है। भाइयों ये सब छोड़ो, आप सभी लोग रियल टोचन किंग का नाम बताओ, उस टोचन किंग को चलाने वाले का भी नाम कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना। थैंक यू भाई।